अस्सलाम वालेकुम एंड हेलो एवरीबॉडी, वेलकम टू समीना ज़फ़र्स चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे पार्ट बी ऑफ खांसी। हमने पहले एक और वीडियो बनाई थी जिसमें हमने डिफरेंट तरह की खांसी डिस्कस की थी कि खांसी की क्या वजह होती है, और मैं दोबारा आपको रिपीट करूँगी। अगर आपने नहीं देखा तो वो वाली वीडियो देखें ताकि आपको अच्छी तरह एक्सप्लेन हो जाए कि हम पहले कितनी टाइप्स को डिस्कस कर चुके हैं, फ़र्दर कौन सी कर रहे हैं। और फिर मैं दोबारा यही बात रिपीट करूँगी कि खांसी जो होती है वो ऐसे बीमारी नहीं है, खांसी सिम्टम है। खांसी हम डिस्कस करेंगे वो वाली खांसी जो यूजुअली एज़मा के पेशेंट्स को होती है। अब एज़मा कुछ लोगों में डायग्नोज होता है, कुछ लोगों में नहीं होता है, और जिन लोगों में नहीं होता है उनमें ज़्यादा मुश्किल होती है क्योंकि डॉक्टर को ढूंढना पड़ता है कि खांसी क्यों लगी हुई है आपको। उनके यूजुअल सिम्टम्स यही होते हैं कि जैसे मौसम चेंज हुआ, ठंड आई, डस्ट हुई तो उनको खांसी शुरू हो जाती है। वो शुरू में तो ड्राई होती है लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो बलगम वाली खांसी में तब्दील हो जाती है, और वो सीजनल होती है। जैसे अगर स्प्रिंग में आइए, एक आध महीना उनको रहेगी, फिर चली जाएगी, फिर दोबारा आ जाएगी। और एज़मा के पेशेंट जब खांसी होती है तो उनको सांस लेने में भी तकलीफ़ होती है, और अगर बहुत बिगड़ जाए तो उनको वीजिंग शुरू हो जाती है। अब वीजिंग ये होती है कि अगर आपके पास स्टेथोस्कोप है तो आप उनकी सांस जब चेस्ट को सुनेंगे तो एक पहले उनको जब वो इनहेल करेंगे तो वो नॉर्मल होगी, लेकिन जब वो एक्सहेल करेंगे तो एक ई की आवाज़ निकलती है, तो वो होती है वीजिंग। कभी कभी एज़मा इतना बिगड़ जाता है स्पेशली बच्चों में कि आपको स्टेथोस्कोप की ज़रूरत नहीं होती है, आपको वैसे भी सुनाई देता है। तो वो एक्चुअली बहुत बुरी कंडीशन होती है एज़मा की, और ऐसे पेशेंट को फ़ौरन हॉस्पिटल लेके जाना चाहिए। और एज़मा की खांसी को कैसे दूर करें कि आप उनको इन्हेलर्स दें, और अगर खांसी ज़्यादा नहीं बिगड़ी या वो किसी और इन्फेक्शन में अभी तब्दील नहीं हुई है तो उनको शायद एंटीबायोटिक की ज़रूरत नहीं। यूजुअली इन्हेलर, स्टेरॉइड्स, इन चीज़ों से वो ठीक हो जाते हैं। ये हमारी पहली खांसी होगी। दूसरी खांसी वो होती है आपको एसिडिटी से। एसिडिटी से कैसे होती है कि कुछ लोगों के एसिड रिफ्लक्स बहुत ज़्यादा होता है, उनके अंदर एसिड की प्रोडक्शन ज़्यादा होती है उनके मैदे में। अब उसकी बहुत सारी रीज़न हो सकती हैं, वो एक अलग टॉपिक है, लेकिन अब कुछ लोगों को बस ऐसे वो कहते हैं ना हमें बहुत ज़्यादा तजाबियत हो रही है, या सी वाला वर्ड यूज़ करते हैं वो। तो वो वाली खांसी ये होती है कि जब बहुत ज़्यादा एसिड प्रोड्यूस होने लग जाता है तो वो स्टमक तो यहाँ तक है, वो इतना एसिड ऊपर आता है कि वो आपके एसोफेगस को या थोड़ा थोड़ा इरिटेट करने लग जाता है। तो वो खांसी, उसकी इंटरेस्टिंग बात यह है कि वो खांसी जैसे अगर आप खड़े हैं तो शायद वो एकदम से आपको खांसी इतना बॉदर नहीं करे, लेकिन आप जैसे ही झुकेंगे तो और लेटेंगे जब, तो जैसे शीशे में मुझे अंदाज़ा नहीं, और अच्छा जैसे आप ये लेटे हुए, ठीक है, ये आपका सर है यहाँ पे, तो एसिड जो है वो आपके पेट में है, वो बिल्कुल फ्लैट हो गया है, और वो आहिस्ता आहिस्ता ट्रिकल करके आपकी नेक की जो लाइनिंग है उसको टच कर रहा है। तो उसमें वो आहिस्ता एसिड जो है ना वो बेसिकली तेज़ाब की तरह होता है, तो वो जब आपके उन टिश्यूज़ को टच करता है जो वो स्टमक की उन पे लाइनिंग की कवरिंग नहीं है, तो वो बर्न कर देता है। तो उससे आपको अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन हो जाता है और उसमें साथ खांसी भी शुरू हो जाती है। तो मैंने जो चीज़ कॉमन देखी है, जो लोग नमाज के लिए जब झुकते हैं या अपने लेसेस बंद करने के लिए झुकते हैं, किसी भी वजह से झुकते हैं, तो उनकी खांसी थोड़ी ख़राब हो जाती है, उनको लेट के ज़्यादा खांसी आती है, खड़े होते हैं तो थोड़ी बेहतर हो जाती है। तो ऐसे लोगों को एंटी एसिड पे डाल देते हैं। पीपीआई एक क्लास है, प्रोटॉन पंप इनहिबिटर्स के नाम से है पाकिस्तान में, मुझे नहीं पता उसको क्या कहेंगे, लेकिन वो एसिड कंट्रोल की दवा होती है। वहाँ से शुरू करते हैं और आहिस्ता आहिस्ता खांसी अगर वो इन्फेक्शन में बदल चुकी है और आपको साथ बुखार भी आने लग गया है तो फिर आपको एंटीबायोटिक की ज़रूरत है। अगर आपको बुखार नहीं शुरू हुआ तो खाली आप एसिड को कंट्रोल करें तो खांसी आहिस्ता आहिस्ता चली जाती है। अच्छा, ये दूसरे नंबर की खांसी होगी। तीसरी खांसी हमारी वो है जो हमें दवा से इंड्यूस होती है। अब वो कौन सी दवा है? वो है दवा जो ब्लड प्रेशर कंट्रोल करेंगे, उसको बोलते हैं एस इनहिबिटर्स। उसमें आती है जी आपकी लसेनोब्रिल। तो कुछ लोगों को जब दवा के लिए देते हैं वो शुरू में कुछ लोगों को एक हफ्ते में शुरू हो जाती है, कुछ लोगों को कुछ महीनों 6-7 महीनों के बाद होती है, कुछ लोगों को इवन सालों के बाद भी हो जाती है। तो उसमें ये होता है कि वो दवा आप चेंज कर देते हैं। एस इनहिबिटर्स उस क्लास का नाम है, उसमें आती है लसेनोप्रिल। तो अगर
ये आपके डॉक्टर का काम है सारी खांसियों को डिसाइड करना कि कौन सी किस चाहिए, उस सिम्टम्स की बेस पे। जैसे उसने आपके चेस्ट एक्सरे कर लिए हैं, आपको एज़मा भी नहीं है, कोई अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन भी नहीं है, और सिर्फ ये आपकी ये काफ है, तो फिर आपकी वो दवा को बदल के देखते हैं कि अगर उससे हुई है तो आपको हफ्ते और 2 हफ्ते में आपकी खांसी आस्ते आस्ते चली जाती है जब आपकी दवा ख़त्म होती है। तो ये हमारी थी तीसरी खांसी। अभी और भी तरह की खांसी की किस्में हैं जो हमने डिस्कस करनी है, लेकिन चलें आज के लिए इतना ही काफ़ी है। वैसे मेरी लंच ब्रेक जो है वो ख़त्म होने वाली है, तो चलें मिलेंगे फिर नई एपिसोड में। डोंट फॉरगेट टू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग। और हमेशा याद रखें कि ये सारी टिप्स मैं आपको जब देती हूँ तो अपने घर में खुद इलाज नहीं करना, अपने डॉक्टर के पास जाना, लेकिन आपको अब थोड़ी बहुत अपनी बीमारी की भी समझ होनी चाहिए, ताकि आप डॉक्टर को थोड़ी हेल्प कर सकें कि मैं ये दवा ले रही हूँ। आप उस रेफरेंस से बात करें तो डॉक्टर के अच्छा को भी आ जाता है, हाँ चलें मैं इस तरह भी ये भी करके देख लेते हैं, तो आप उनकी हेल्प कर सकते हैं आपकी केयर प्रोवाइड करने में। चलें फिर मिलेंगे नेक्स्ट टाइम मज़ीद खांसी की किस्मों के साथ, उनके इलाज क्या हैं और पॉसिबल वजह क्या है। चलें, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम। अल्लाह हाफिज़, बाय एवरीबॉडी।